Hi students, how are you? Myself Pratik Roy from the Mathematics Icon channel, your mathematics teacher. So today we are going to discuss a very interesting and very important topic, LPP, linear programming problem. Okay, so it is the second lecture. The first lecture was already provided, and those who are not actually viewing this lecture number one, I will share this link in the description box. If you want to see that lecture, then you can see from the description box as well. Okay, so today in the last lecture we have discussed the basic concept, that means the theory, actually the basic basic structure of the linear programming problem. Okay, so today we will discuss it mathematically, theoretically. Okay, and we will solve one or two questions also. Okay, so we will try. So सबसे पहले heading दो LPP, ठीक है, linear programming problem. Okay, programming means what? Programming means planning. Okay, programming means what? Planning. And linear, as you all know, that linear concept, actually this linear equations, linear inequalities from class 11. Okay, linear means what? One algebraic expressions will be there, and the different variables will be used, and the different variables powers will be one. That's why this linear word is used. Okay, so सबसे पहले linear programming problem में सबसे पहले एक कुछ variables, let x1, x2, x3, ... are n number of variables and a1, a2, a3... are the coefficients, then z equals to, ये z क्या है, इसको बोला जाता है ऑब्जेक्टिव फंक्शन, मतलब जो चीज, दैट मीन्स फॉर व्हिच यू आर गोइंग टू सॉल्व दिस एलपीपी, दैट मीन्स सम इन योर क्वेश्चन समथिंग एक्चुअली विल बी गिवन व्हिच इज एक्चुअली व्हिच नीड्स टू बी फाउंड. ओके, सो बिकॉज ऑफ सम ऑब्जेक्टिव we are using this LPP, linear programming problem. It is the solution process, one kind of solution process. Okay, so that's why actually z is called objective function, some objective. Okay, and this objective function used to be denoted by a1 x1 plus a2 x2 a3 x3 plus an xn, depends on the question how many variables are given here. Okay, it is the objective function. Just write it, objective function. Okay, then that means it is your objective. So under your objective function, some constraints, some conditions, some limitations used to be there. Okay, so ये जो limitations, conditions, ये जो है ना, इसको बोला जाता है constraints. Okay, तो just constraints, लिखो constraints, इसको बोला जाता है constraints. ठीक है, constraint जैसे suppose लिखा रहेगा, constraints means using the variables x1 x2 x3 x4 x5, some conditions will be given, and using that condition you need to construct one linear inequality. Okay, because it is the limitations. जैसे कि last lecture we had discussed, you had the stock, you had the capacity to provide the food, okay, to 100 people. Okay, so that means whatever the invites are there in your function, you should provide the food within your stock. Okay, so if you exceed your stocks, if you use your material, that means excessively, then after some time there will be some chaos. You may face various problems. Shortage हो सकता है, चावल राइस शॉर्ट हो सकता है, दाल शॉर्ट हो सकता है, शॉर्ट हो सकता है, खाना शॉर्ट हो जाएगा. ठीक है, तो कुछ भी लिमिटेशंस यहां पर रहे. ठीक है,
तो ये जो x1, x2, x3, x4 जो है ना, यही क्या होता है, चाल डाल है, ये सब जो है ना, ये सब x1, x2, x3, x4 होता है, ठीक है। इसको वेरिएबल्स डिनोट किया जाता है। तो कॉन्स्ट्रेंट्स यहां पर दिया जाएगा, जैसे सपोज बी वन एक्स वन प्लस बी टू है एक्स टू है प्लस डॉट डॉट बी एन एक्स एन लेस इक्वल्स टू जीरो, जस्ट लाइक दैट, ओके। सिमिलरली सी वन एक्स वन प्लस सी टू एक्स टू प्लस डॉट डॉट प्लस सी एन एक्स एन ग्रेटर इक्वल्स टू जीरो, जस्ट लाइक दैट। एंड दिस टाइप ऑफ स्ट्रक्चर इज कॉल्ड कंस्ट्रेंट्स। एंड एक्चुअली बेसिकली यू हैव दिस मेन टू स्ट्रक्चर, ऑब्जेक्टिव फंक्शन एंड द कॉन्स्ट्रेंट्स, ओके। एक जो है ना कंडीशन एक है जो यूनिवर्सल कॉन्स्ट्रेंट होता है। यूनिवर्सल मतलब है किसी भी चीज का क्वांटिटी, किसी भी चीज का क्वांटिटी कभी भी निगेटिव हो सकता है क्या, लेस देन जीरो। जैसे नंबर ऑफ चॉकलेट्स, तुम्हारे पास चॉकलेट्स कितना है, माइनस टू, ये होता है कभी, इज इट पॉसिबल, इट इज नॉट पॉसिबल। आपके पास कितना पेन है, माइनस थ्री पेन, ये कभी होता है, नेवर। सो दैट मीन्स द क्वांटिटी ऑलवेज शुड बी पॉजिटिव, ओके। सो दैट्स व्हाई हियर एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री एक्स फोर दीज आर ऑल सम क्वांटिटीज एंड दैट्स व्हाई वी हैव चूजन एज द वेरिएबल्स, ओके। जैसे जैसे क्वांटिटी ऑफ राइस एक्स वन, क्वांटिटी ऑफ जैसे क्वांटिटी ऑफ सॉल्ट एक्स टू, जस्ट लाइक दैट। तो ये जो क्वांटिटीज है ये ऑब्वियसली ये जो एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री एक्स फोर ये सब जो बोल रहे हो ना ये ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो होता है, ठीक है, ऑलवेज ग्रेटर देन जीरो होता है। इक्वल भी हो सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, इक्वल भी हो सकता है, ठीक है। सो दैट मीन्स एक एलपीपी लिनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम में तीन पार्ट होता है, एक है ऑब्जेक्टिव फंक्शन, दूसरा क्या होता है कॉन्स्ट्रेंट्स, तीसरा क्या होता है यूनिवर्सल कॉन्स्ट्रेंट्स। तो ये तीनों पार्ट मिलके ही एलपीपी स्ट्रक्चर दिया जाएगा। नाउ बाय यूजिंग दिस ऑब्जेक्टिव फंक्शन एंड दिस कॉन्स्ट्रेंट एंड द यूनिवर्सल कॉन्स्ट्रेंट्स यू विल हैव टू सॉल्व द गिवन एलपीपी। सॉल्व मीन्स व्हाट, एनी हाउ जस्ट यू विल हैव टू फाइंड द वैल्यूज ऑफ एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री एक्स फोर डॉट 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 व्हाट एवर इज गिवन इन द क्वेश्चन, ओके। तो एक एग्जाम्पल हम लोग करते हैं, उसमें ग्राफिकल मेथड यूज होगा। क्लास 10 में भी हम लोगों ने ग्राफिकल मेथड सॉल्व किया था, ठीक है, क्लास 11 में भी हम लोगों ने ग्राफिकल मेथड से सॉल्व किया था। तो क्लास 12 में फिर से ये ग्राफिकल मेथड यूज होगा, ठीक है। लिखो सॉल्व क्वेश्चन, लिखो सॉल्व द फॉलोइंग एलपीपी, सॉल्व द फॉलोइंग एलपीपी बाय यूजिंग ग्राफिकल मेथड, ठीक है। Solve the following LPP by using graphical method. Question number one. Solve the following LPP. ठीक है, Solve LPP. ठीक है, क्या दिया हुआ है देखो, मीन जेड, मीन मीन मतलब मिनिमम, ठीक है, मतलब ऑब्जेक्टिव, जो भी ऑब्जेक्टिव तुम्हारे पास होगा वो ऑब्जेक्टिव को तुम्हें मिनिमम निकालना होगा, ठीक है। जैसे ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है, प्रॉफिट है, प्रॉफिट हो सकता है, कितना ज्यादा लोगों को खिला सकते हो तुम, मतलब कुछ ना कुछ तो आउटपुट तो निकलेगा ना यहां से, वो आउटपुट जो है ना वही ऑब्जेक्टिव होता है तुम्हारा, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव मिनिमम ऑब्जेक्टिव, दो टाइप का ऑब्जेक्टिव होगा, या तो मिनिमम होगा या फिर मैक्सिमम होगा, है कि नहीं। तो मीन जेड इक्वल्स टू थर्टी एक्स प्लस ट्वेंटी वाई, थर्टी एक्स प्लस ट्वेंटी वाई देन सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट्स, ऐसे लिखा रहेगा, ठीक है, सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट्स क्या है, क्या है यहां पर, एक्स प्लस वाई, एक्स प्लस वाई लेस इक्वल्स टू एट, फिर एक्स प्लस फोर वाई, एक्स प्लस फोर वाई ग्रेटर इक्वल्स टू ट्वेल्व, फिर फाइव एक्स प्लस एट वाई, फाइव एक्स प्लस एट वाई इक्वल्स टू ट्वेंटी, ठीक है, इक्वल्स टू ट्वेंटी, एंड लास्ट में क्या आएगा, एक्स वाई ग्रेटर इक्वल्स टू जीरो। देखो यहां पर तीन पार्ट है, इट इज योर ऑब्जेक्टिव फंक्शन, इट इज योर ऑब्जेक्टिव, ठीक है, इट इज योर ऑब्जेक्टिव, सेकेंड पार्ट कॉन्स्ट्रेंट्स, सेकेंड पार्ट क्या है कॉन्स्ट्रेंट्स, ये क्या है यूनिवर्सल, यूनिवर्सल कॉन्स्ट्रेंट्स, यूनिवर्सल कॉन्स्ट्रेंट्स, क्लियर, ठीक है। अब शुरू करते हैं धीरे धीरे सोल्यूशन। आ जाओ ग्राफ पेपर लो,
You need to have graph paper for solving this type of questions because they are graphical method. Okay, so if the graphical solutions are there, then you need to have this graph paper. Okay, so without using the graph paper, you can't solve this type of questions. But I will manage anyhow. I will manage these things to solve this type of questions. Okay, so सबसे पहले let ये जो तीन inequalities given है उसको हम लोग ऐसे assume करेंगे x plus y equals to 8 equation number 1 मारो x plus 4y equals to 12 equation number 2 मारो फिर 5x plus 8y equals to 20 ये तो already equally है ठीक है हम लोग ने assume किया है क्योंकि we'll have to draw the straight line now if you want to draw the straight line then you need to have equal sign that means using this inequality signs you can't draw the straight line okay so that means if you want to draw the straight line then this all these inequalities should be assumed as the equalities assumed assumption it is not true okay to ab ye teenon straight lines ka figure tumhe draw karna hai graph paper mein kaise draw karte hain iske liye to mujhe points nikalna padega क्लास 10 का प्रोसेस जो है वो बॉक्स करके एक्स और वाई का वैल्यू निकाल के जो होता है वो प्रोसेस और अगर 11 का प्रोसेस लेकिन साइंस का प्रोसेस अगर तुम देखना चाहते हो तो देखो पूरा इक्वेशन को इससे डिवाइड करते हैं इसको बोला जाता है इंटरसेप्टिंग फॉर्म ऑफ ए स्ट्रेट लाइन ठीक है सो इफ यू हैव दिस टाइप ऑफ स्ट्रक्चर ऑफ द स्ट्रेट लाइन देन यू विल गेट टू पॉइंट्स डायरेक्टली 8.0 and 0.8. This okay? So this structure is seems like actually x by a plus y by b equals to 1. So it is the structure of intercepting form of a straight line. ठीक है? तो यहाँ पर structure क्या होता है? ऐसा होता है. ये जो point है ना, ये a comma 0 होगा और ये point 0 comma b होगा. Right? Okay? अच्छा. तो यहाँ पर देखो. तो यहां पर दो पॉइंट है फिर इसको देखो इसको पूरा 12 से डिवाइड करेंगे तो 4y by 12 equals to 1 there is x by 12 y by 3 equals to 1 ठीक है तो यहां से दो पॉइंट मिलता है 12.0 and 0.3 ठीक है और ये 5x plus 8y by 20 ना तो that means 5x by 20 8y by 20 equals to 1 that is x by 4 or isko 2 isko 5 that means y by 5 by 2 theek hai equals to 1 dekho yahan par kya point mila 4.0 aur 0.5 by 2 dekho ye three pair of points are there now using this three pair of points you need to draw the straight lines on the graph paper ठीक है तो ग्राफ पेपर में हम लोग ड्रॉ करते हैं ठीक है अच्छा देखो लो एक ग्राफ पेपर तो मेरे पास तो ग्राफ पेपर नहीं है मैं बोर्ड में ही यहां पर कोशिश करूंगा देखो सबसे पहले एक्स एक्सिस वाई एक्सिस ड्रॉ करना है पहला जो फर्स्ट स्ट्रेट लाइन 8.0 0.8 मतलब एक जस्ट वी आर एज्यूमिंग द गैपिंग एक्चुअली ओके इट इज नॉट द एप्रोप्रिएट जस्ट वी आर एज्यूमिंग दिस थिंग्स 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8 इट इज योर 8.0 एंड 1 2 3 4 5 6 7 8 इट इज योर 0.8 ठीक है नाउ इफ यू एड दिस टू पॉइंट्स यू विल गेट वन स्ट्रेट लाइन Right? Now another two points, another pair, 12.0 and 0.3. Okay, 0.3 तो हो जाएगा यहाँ पर 0.3, but 0.12 थोड़ा लंबा करना पड़ेगा उसको. That means 9, 10, 11, 12. That means ये होता है 12.0. ठीक है? तो ये दोनों straight line, ये दो, बन गया दोनों straight line. तीसरा जो है ना तीसरा क्या है 4.0 और 0.5 बाई टू अच्छा 4.0 ये है 4.0 ठीक है और
4.0 और 0.5/2. 0.5/2 मतलब है 5 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 2.5 आएगा ना. तो दैट मीन्स 2.5 कहाँ होगा, ये बीच में यहाँ पर, ठीक है, 2 और 3 के बीच में. तो ये ठीक है, ठीक है. अच्छा अब देखो, अब यहां पर देखो, 3 लाइंस आर ड्रॉन. ओके, नाउ यू नीड टू फाइंड द वैल्यूज ऑफ किसका, क्या क्या वेरिएबल यहां पर यूज हो रहा है, एक्स और वाई का. एक्स और वाई का वैल्यूज निकालना है तुम्हें, ठीक है. अब क्वेश्चन ये है, हाउ कैन यू फाइंड द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई. बट रिमेंबर वन थिंग, एक चीज हमेशा आप लोग याद रखिएगा, व्हेनेवर जस्ट यू आर डीलिंग विद द इनइक्वालिटी साइन, इनइक्वालिटी, देन यू विल नॉट गेट द यूनिक वैल्यू ऑफ एक्स एंड वाई, ठीक है. जैसे सपोज एक इक्वेशन ऐसा दिया गया, एक्स प्लस वाई ग्रेटर इक्वल्स टू जीरो. अगर तुम्हें ये इक्वेशन देके बोला गया कि फाइंड द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई, ठीक, तो यहां पर तुम्हें सोचना है कि फॉर व्हाट वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई दिस इक्वेशन इज गोइंग टू बी सेटिस्फाइड. तो यहां पर एक्स और वाई का जो जो वैल्यू के लिए, एक्स और वाई का जो जो वैल्यू के लिए ये इक्वेशन जो इनइक्वालिटी सेटिस्फाई होगा, वो सब एक्स और वाई का वैल्यूज होगा, ठीक है. सो दैट मीन्स यहां पर एक्स और वाई का वैल्यू देखो, एक्स का वैल्यू 1, वाई का वैल्यू 1, एक्स का वैल्यू 0, वाई का वैल्यू 0, एक्स का वैल्यू 2, वाई का वैल्यू 2, एक्स का वैल्यू 2, वाई का वैल्यू 3, जस्ट लाइक दैट. ऑल द पॉजिटिव वैल्यूज यू कैन चूज इंक्लूडिंग 0 ऑल्सो. ओके, सो ऐसे ही यहां पर लिनियर इनइक्वालिटी जब सॉल्व करोगे, ठीक है, तब हमेशा आप लोग याद रखिएगा कि एक्यूरेट पर्टिकुलर, जैसे क्लास 10th में एक्स और वाई रिलेटेड एक लिनियर इक्वेशन दिया गया और उसको सॉल्व करके, दो इक्वेशन को सॉल्व करके तुमने एक्स का एक वैल्यू वाई का एक वैल्यू तुमने निकाला, ठीक है. बट यहां पर जो है ना, एक वैल्यू पर्टिकुलरली नहीं मिलेगा. दैट मीन्स व्हेनेवर यू आर सॉल्विंग द लिनियर इनइक्वालिटी ओनली, आई एम नॉट टेलिंग अबाउट एलपीपी, ओके, आई एम नॉट टेलिंग अबाउट द एलपीपी, आई एम जस्ट टेलिंग अबाउट द लिनियर इनइक्वालिटीज. ओके, इन क्लास 11 यू हैड सॉल्व लिनियर इनइक्वालिटी चैप्टर, एंड इन दैट चैप्टर आई थिंक यू हैड सीन दैट व्हेनेवर जस्ट यू आर सॉल्विंग द लिनियर इनइक्वालिटी चैप्टर, देन आई थिंक यू सपोज टू गेट मोर देन वन वैल्यूज फॉर वन पर्टिकुलर वेरिएबल. दैट मीन्स ऐसे लिखा रहता है एक्स ग्रेटर देन 2, मतलब एक्स का वैल्यू क्या है, ग्रेटर देन 2, 2 से ऊपर जितना सारा है वो सब एक्स का वैल्यूज है, ऐसे निकलेगा आंसर, ठीक. तो ये चीज हमेशा आप लोग याद रखिएगा, ठीक है. अब प्रोसेस, ग्राफिकल मेथड लिनियर इनइक्वालिटी चैप्टर का प्रोसेस देखो. फर्स्ट इक्वेशन, फर्स्ट अब जो है ना, ये इक्वेशन भूल जाओ, पॉइंट्स निकल गया, लाइन तुमने ड्रॉ कर दिया, बट फॉरगेट अबाउट दिस इक्वालिटीज. नाउ यू विल हैव टू मूव टू द लिनियर इनइक्वालिटी पार्ट. तो फर्स्ट इक्वेशन लिनियर इनइक्वालिटी क्या था बोलो, फर्स्ट इक्वेशन लिनियर इनइक्वालिटी क्या था, एक्स प्लस वाई लेस इक्वल टू 8, लेस देन ना. तो यहां पर देखो, एक्स प्लस वाई क्या रहेगा, लेस इक्वल टू 8, मतलब एक्स और वाई का वैल्यू मतलब चूज करोगे, बट आंसर जो है ना 8 से छोटा होना पड़ेगा. अब सबसे पहले मैं एक शॉर्टकट तुम्हें बोल के दे रहा हूं, व्हेन एवर जस्ट यू आर फाइंडिंग द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई, ठीक है, फॉर एनी लिनियर इनइक्वालिटी पार्ट, देन एट फर्स्ट यू नीड टू चूज एक्स इक्वल्स टू 0, वाई इक्वल्स टू 0, ठीक है. तो यहां पर एक्स का वैल्यू 0, वाई का वैल्यू 0, पुट करके देखो आंसर क्या 8 से छोटा आ रहा है, ऑब्वियसली छोटा आ रहा है, ठीक है. एक्स का वैल्यू 0, वाई का वैल्यू 0, पुट करो देखो आंसर 8 से छोटा आ रहा है क्या, हाँ 8 से छोटा आ रहा है. दैट मीन्स वी कैन चूज एक्स इक्वल्स टू 0, वाई इक्वल्स टू 0. और एक्स इक्वल्स टू 0, वाई इक्वल्स टू 0 हम लोगों ने चूज क्यों किया, क्योंकि ये 0.0 पॉइंट को लोकेट करना, उसको समझना बहुत इजी होता है, ठीक है ना, इसलिए हम लोगों ने 0.0 पॉइंट लिया. सही नहीं कि हर टाइम जस्ट यू नीड टू चूज 0.0, 0.0, नो, यू आर नॉट सो मच बाउंड टू चूज दिस 0.0 ऑल द टाइम, जस्ट यू कैन चूज आइदर, ओके, यू कैन चूज एनी अदर पॉइंट एक्सेप्ट 0.0, ठीक है. तो दैट मीन्स ये जो स्ट्रेट लाइन है कौन सा है, ये स्ट्रेट लाइन ना, ये जो है ना,
तो x का वैल्यू जीरो, y का वैल्यू जीरो, दैट मीन्स पॉइंट क्या है जीरो कोमा जीरो. तो जीरो कोमा जीरो जिस साइड में रहेगा, दैट मीन्स ये जो स्ट्रेट लाइन है, ये स्ट्रेट लाइन के जिस साइड में जीरो कोमा जीरो पॉइंट सिचुएटेड है, उस साइड में तुम एरो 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 दो. ठीक है, अब बोलोगे सर ये एरो क्या है, ये लिनियर इक्वलिटी का कॉन्सेप्ट है. ये जो स्ट्रेट लाइन है ना, ये स्ट्रेट लाइन के इस तरफ जो एरिया है, ये जो एरिया दिखाई दे रहा है ना, ये जो एरिया, इस एरिया में ही सब एक्स और वाई का वैल्यू लाई करेगा. व्हाट एवर द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई आर देयर इन दिस इक्वेशन, इन दिस इनइक्वालिटी, दैट विल लाई ऑन दिस स्पेस, दैट इज दिस स्पेस. दैट्स व्हाई दिस स्पेस इज कॉल्ड बेसिक फिजिबल रीजियन. रीजियन मतलब स्पेस, कोई जगह जगह है. ठीक है, तो दैट मीन्स यहां पर जीरो जिस साइड में होगा उस साइड में ही एरो तुम दो. सेकेंड इक्वेशन क्या है बोलो मुझे. सेकेंड इक्वेशन है x प्लस फोर वाई ग्रेटर इक्वल्स टू 12. ठीक है, अब यहां पर थोड़ा देखो, x प्लस क्या था, फोर वाई ग्रेटर इक्वल्स टू 12. तो यहां पर भी x का वैल्यू जीरो, y का वैल्यू जीरो पुट करके देखो, ये क्या सेटिस्फाई हो रहा है. देखो तुम, x का वैल्यू जीरो, y का वैल्यू जीरो, शायद नहीं हो रहा है. देखो नहीं हो रहा है, एक्स का वैल्यू जीरो, वाई का वैल्यू जीरो, नहीं हो रहा है. ठीक है ना, तो नहीं हो रहा है तो क्या करें. देखो मतलब जिस साइड में जीरो कोमा जीरो पॉइंट होगा, इसके ठीक सेटिस्फाई नहीं हो रहा है, दैट मीन्स क्या हो रहा है, ठीक ऑपोजिट साइड में एरो जाएगा. दैट मीन्स कौन सा स्ट्रेट लाइन है, पहले ये ढूंढो, ये स्ट्रेट लाइन है. ठीक, तो इस स्ट्रेट लाइन के कौन से साइड में जीरो कोमा जीरो पॉइंट है, ये ठीक ऑपोजिट साइड में एरो जाएगा. दैट मीन्स क्योंकि सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, जस्ट लाइक दैट, राइट. अब थर्ड तो यहां पर इनइक्वालिटी है ही नहीं, इनइक्वालिटी यहां पर है ही नहीं. ठीक है, तो दैट मीन्स 4.0, 0.5, दैट मीन्स लाइन कौन सा है ये बोलो मुझे. ये देखो लाइन. तो यहां पर बाउंडेड पोर्शंस कौन सा है, देखो यहां पर अभी निकालना पड़ेगा तुम्हें बाउंडेड रीजन, शेडेड रीजन बनाना पड़ेगा. शेडेड रीजन मीन्स व्हाट, ऑल द एरोज ऑफ ऑल द स्ट्रेट लाइंस आर कॉमन इन वन पर्टिकुलर स्पेस एंड दैट इज कॉल्ड शेडेड रीजन. ठीक है, ये जो एरो इस तरह तुम्हें दिया है ना, ऐसा जगह तुम्हें ढूंढ के निकालना पड़ेगा यहां से, जो जिसमें सब स्ट्रेट लाइंस का एरो कॉमन हो. अब बोलोगे सर थर्ड स्ट्रेट लाइन का तो एरो आपने ये ड्रॉ ही नहीं किया, क्योंकि बेटा यहां पर देखो, यहां पर ये जो थर्ड स्ट्रेट लाइन है उसमें इनइक्वालिटी है ही नहीं, ये तो इक्वल साइन है. ठीक है, सो दैट मींस थर्ड स्ट्रेट लाइन जब तुम ड्रॉ करोगे, तब यहां पर बेसिक फिजिबल रीजन आप नहीं निकाल पाओगे. ठीक है ना, क्योंकि यहां पर लेस देन का डिस्टेंस तो है नहीं, यहां पर तो इक्वल है. इक्वल होने से क्या होता है, एक स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन दिया गया है, उसका हर एक सॉल्यूशन क्या होता है, लाइन के ऊपर लाई करता है ना. ठीक है ना, ये एक लाइन है, ये लाइन को सॉल्व करके एक्स और वाई का जो जो वैल्यू तुम्हें मिलेगा वो सब लाइन के ऊपर लाई करना पड़ेगा, एंड दीज आर द सॉल्यूशंस बिकॉज इक्वल साइन इज गिवन. ठीक है, तो यहां पर तो तुम एरो ड्रॉ नहीं कर पाओगे, तो इसको हम लोग क्या करें, कंसिडर तो नहीं कर सकते. ठीक है, अब यहां पर देखो बाउंडेड पोर्शंस, ये देखो यहां पर ये मिल रहा है, बाउंडेड पोर्शंस कौन सा मिल रहा है, देखो ये, तो यहां पर बाउंडेड पोर्शंस ये जो पोर्शन है ना, ये इसमें देखो हर एक लाइन इन्वॉल्व है, हर एक लाइन इन्वॉल्व हो गई यहां पर, देखो. ठीक है ना, हर एक लाइन यहां पर इन्वॉल्व होगा. अब तीनों लाइन मिलके जो बाउंडेड पोर्शन है वो ही तो तुम्हें लेना पड़ेगा. ठीक है ना, अब तीनों लाइन मिलके तो मुझे यही बाउंडेड दिखाई दे रहा है कि नहीं. सो दैट मीन्स ये होता है आपका शेडेड रीजन. ठीक है, अब शेडेड रीजन मिलने के बाद, ठीक है, समझ में आया ना शेडेड रीजन कैसे निकालना होता है. ठीक है,
जो भी स्ट्रेट लाइन दिया जाएगा, जो भी इनक्वालिटीज दिया जाएगा, तुम्हें वो एरो देखना पड़ेगा कि कौन से स्पेस में ये एरोस जो है ना कॉमन है, वही स्पेस होगा यहां पर क्या बेसिक फिजिबल रीजन, दैट मींस शेडेड रीजन होगा, ठीक है। तो आफ्टर गेटिंग द शेडेड रीजन व्हाट यू नीड टू सॉल्व, यू नीड टू गेट द कॉर्नर पॉइंट्स, ठीक है। अब बोलोगे सर कॉर्नर पॉइंट्स क्या है, कॉर्नर पॉइंट्स है ये जो शेडेड पोर्शन मिला है ना, ये शेडेड पोर्शन के चारों तरफ कॉर्नर पॉइंट्स है, देखो एक दो, ये है तीन, ये है चार, ये है पांच, पांच कॉर्नर पॉइंट्स हैं, ठीक है। हर एक कॉर्नर पॉइंट्स का पॉइंट का कोऑर्डिनेट तुम्हें पता होना चाहिए, यू शुड नो ऑल द पॉइंट कोऑर्डिनेट्स, ओके। तो एक दो तीन चार, चारों मुझे यहां पर पता है, बट वी डोंट नो दिस पॉइंट कोऑर्डिनेट, हम लोग ये पॉइंट कोऑर्डिनेट नहीं जानते, ठीक है। तो क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, ये जो लाइन है ना और ये दो लाइन हम लोग सॉल्व करेंगे, करके ये पॉइंट मुझे निकालना पड़ेगा फर्स्ट, बिफोर गेटिंग द वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वाई, यू नीड टू गेट दिस पॉइंट कोऑर्डिनेट बिकॉज इट इज द कॉर्नर पॉइंट, ऑल द कॉर्नर पॉइंट्स कोऑर्डिनेट्स शुड बी नोन हियर, ओके। अच्छा अब चलो शुरू करते हैं, ग्राफ तो ड्रॉ हो गया, अब कैलकुलेशन शुरू होगा, ठीक है। अब देखो यहां पर ये जो दो लाइन दिखाई दे रहा है ना, ये कौन सा दो लाइन होता है, देखो तो शायद इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर वन एंड टू, ठीक है। तो लिखो अभी सॉल्विंग वन एंड टू कॉर्नर पॉइंट्स, शेडेड रीजन मिलने के बाद तुम्हें कॉर्नर पॉइंट्स ढूंढना है, अगर कॉर्नर पॉइंट का कोऑर्डिनेट्स तुम्हें पता है ऑलरेडी, देन नो नीड टू थिंक अबाउट इट, यू आर फ्री टू सॉल्व, यू आर फ्री टू फॉलो एनी द फर्दर एक्चुअली फर्दर स्टेप, ओके। बट इफ यू डोंट नो द कॉर्नर पॉइंट्स, देन यू शुड फाइंड द कॉर्नर पॉइंट्स फर्स्ट, ओके। तो सॉल्विंग वन एंड टू करो, वन और इक्वेशन टू देखो ये, ठीक है ना, क्या है एक्स प्लस वाई इक्वल्स टू एट, एक्स प्लस फोर वाई इक्वल्स टू भाई क्या है यहां पर 12 ना, तो माइनस करेंगे तो ये कैंसिल, ये होगा माइनस थ्री वाई और ये होगा माइनस फोर, माइनस माइनस कैंसिल, वाई इक्वल्स टू फोर बाई थ्री, वाई इक्वल्स टू क्या 4/3 राइट, ठीक है, y इक्वल्स टू 4/3। तो अब y का वैल्यू किसी भी एक इक्वेशन में बिठा दो, x प्लस 4/3 इक्वल्स टू 8, दैट मीन्स x इक्वल्स टू 8 माइनस 4/3, ठीक है, 24 माइनस 4/3 दैट इज x इक्वल्स टू 20/3, 20/3, ठीक है। अच्छा यहां पर देखो ये जो कॉर्नर पॉइंट मिल गया 20/3, 4/3, ठीक है। अब सब कॉर्नर पॉइंट्स मुझे पता हो गया है, अब कोई प्रॉब्लम यहां पर नहीं है, तो ये लिखो, लिख के ये मिटाओ, ठीक है, ठीक है। अच्छा नाउ कॉर्नर पॉइंट्स आर क्या क्या है, देखो कॉर्नर पॉइंट्स क्या क्या मिला, 0.3 एक, 0.5/2 दूसरा, ठीक है, फिर 20/3, 4/3, 4.0 और है 8.0, 1, 2, 3, 4, 5 फाइव कॉर्नर पॉइंट्स हैं यहां पर, ठीक है। दैट मीन्स यहां पर जो एक्स और वाई का वैल्यू है ना, हाँ, ये इनमें से ही कोई एक होगा, ठीक है, बट कौन सा होगा वी डोंट नो, वी नीड टू वेरीफाई दिस थिंग्स। अब शुरू करते हैं, सिंस जेड इक्वल्स टू क्या दिया हुआ था, जेड क्या दिया हुआ था, 30x प्लस 20y, है? अब एक एक करके यहां पर पॉइंट बिठाएंगे, 0.3 अगर बिठाएं
जेड इक्वल्स टू देखो 30 इंटू जीरो 20 इंटू थ्री दैट मीन्स 60, ठीक है. फिर 0.5/2 दैट मीन्स जेड इक्वल्स टू 30 इंटू जीरो प्लस 20 इंटू 5/2 दैट मीन्स ये 5/2 75, ठीक है. फिर उसके बाद देखो 20/3, 4/3. तो जेड इक्वल्स टू देखो क्या आएगा 30 × 20/3 प्लस 20 × 4/3. देखो थोड़ा कैलकुलेशन अगर मैं यहाँ पर करता हूँ ये 10 और जेड इक्वल्स टू 30 प्लस 80/3 ना 80/3 दैट मीन्स 26 पॉइंट समथिंग होगा ना. तो जेड इक्वल्स टू 56 पॉइंट समथिंग होगा, ठीक है. जरूरत नहीं है यहां पर निकालना है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है. अब देखो और कितना पॉइंट बाकी है, 1, 2, ये दोनों पॉइंट भी बिठाओ, ये दोनों पॉइंट भी तुम्हें बिठाना पड़ेगा, ठीक है. नाउ 4.0 जेड इक्वल्स टू 30 × 4 प्लस 20 × 0 दैट मीन्स 120, ठीक है. फिर 8.0 ये क्या है, जेड इक्वल्स टू क्या हो गया 8.0 में देखो 30 × 8 प्लस 20 × 0 दैट मीन्स 240. अब देखो जेड का वैल्यू यहां पर कितना मिला, टोटल जेड का वैल्यू 5. अब तुम्हें निकालना क्या था क्वेश्चन में, देखो मिन जेड मिनिमम जेड है कि नहीं, दैट मीन्स जेड का वैल्यू मिनिमम होना चाहिए. इसमें से ये 5 वैल्यू है, दैट मीन्स अमंग ऑफ दिस 5 वैल्यूज व्हिच वन इज स्मॉलर, ट्राई टू आइडेंटिफाई दिस थिंग्स. आई थिंक दिस वन 20 × 10 देखो 30 लिख के बैठा हूं यहां पर 200 होगा, दैट मीन्स ये 226 .. ठीक है. मिनिमम तो मुझे दिखाई दे रहा है ये हियर मिन जेड इक्वल्स टू क्या है, मिन जेड 60 एट एक्स इक्वल्स टू 0 वाई इक्वल्स टू 3, ठीक है. ठीक है. मैक्स जेड, नेक्स्ट एक क्वेश्चन करते हैं. मैक्स जेड मैक्स जेड क्या है, 3x + 4y, ठीक है. 3x + 4y और यहां पर होगा 2x + 2y लेस इक्वल्स टू 80 और ये होगा 2x + 4y लेस इक्वल्स टू 120. ये सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट्स और x, y ग्रेटर इक्वल्स टू 0 ये तो गिवन रहेगा ही ऑल टाइम, ठीक है. तो ये है तुम्हारा क्वेश्चन. सेम लेट 2x + 2y इक्वल्स टू 80 तो यहां से x + y इक्वल्स टू 40 ये इक्वेशन नंबर 1 दो. 2x + 4y इक्वल्स टू 120 तो 2 से पूरा इक्वेशन को अगर मैं डिवाइड करूं देखो ऐसा बनता है इक्वेशन नंबर 2. अब इक्वेशन नंबर 1 को अगर मैं थोड़ा सुंदर तरीके से उसको सजाऊं y/40 = 1, ठीक है. तो इसमें से क्या क्या पॉइंट मिलता है, 40, 0 and 0, 40, ठीक है. और यहां पर x/60 + y/30 = 1 दैट मीन्स यहां से 60, 0 and 0, 30 दो पॉइंट मिलता है. तो यहां पर दो ही इक्वेशन है तो यहां पर तो दो बार ही करना है. अब थोड़ा ग्राफ में आओ तो ग्राफ में तो देखो यहां पर तो बहुत बड़ा बड़ा दिखाई दे रहा है ना, देखो तो 30, 40, 30, 60 तो जस्ट यू कैन एक्चुअली टेक द डिविजन्स एज 10 यूनिट, ओके. द स्मॉलर डिविजन यूनिट 10, ये जो डिविजन है ना आप 10 ले सकते हैं, 10 करके ले सकते हैं,
हैं, या तो पूरा ग्राफ लंबा हो जाएगा, बहुत बड़ा हो जाएगा, है कि नहीं? तो ऐसे आप ले सकते हैं, निगेटिव वाला तो जरूरत नहीं है। पहला पॉइंट देखो, 40,00,40, ठीक तरह से देखो, 1, 2, 3, 4, ये है 40,0 और ये 1, 2, 3, 4, ये है 0,40, ठीक है। फिर ड्रॉ करो, नेक्स्ट क्या है, 60,00,30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ये है 60,0 और 0,30, दैट मीन्स ये 0,30, तो ये दोनों लाइन ड्रॉ हो गया। अब टाइम टू सॉल्व द बेसिक फिजिबल रीजन, द शेडेड रीजन, ओके। अब देखो, जैसे पहले मैंने जो फर्स्ट क्वेश्चन कर रहा था ना, उस टाइम मैंने एक प्रोसेस बताया था, एक्स का वैल्यू 0, वाई का वैल्यू 0, हाँ, अगर तुम चूज करोगे तो, अगर सेटिस्फाई हुआ तो 0,0 के, मतलब 0,0 के टुवर्ड्स द पॉइंट 0,0 एरोज विल बी देयर, ओके। इफ दैट मीन्स इट इज, इट विल नॉट सेटिस्फाई, देन द एरोज, दैट मीन्स द बेसिक फिजिबल रीजन विल बी इन द ऑपोजिट साइड ऑफ 0,0, ठीक है। एक शॉर्टकट ट्रिक मैं एक बता देता हूँ, बट ऑल द टाइम यू शुड यूज दिस ट्रिक, नो, ओके, जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड, ट्राई टू गेट द थिंक, ओके। सो यहां पर देखो, लेस देन जब होता है ना, लेस देन, ये लेस साइन जब होता है ना, तब ऑल टाइम 0,0 के, मतलब 0,0 के साइड में टुवर्ड्स 0,0 पॉइंट एरोज विल बी देयर, ठीक है। अब कोई भी इक्वेशन हो, लेस देन साइन हो, दैट मींस 0,0 पॉइंट जिस तरफ होगा उसी तरफ तुम एरो खींच दोगे, ठीक है। अब लाइन देखो, फर्स्ट लाइन क्या है, ये लाइन 0,0 का ये है, दैट मींस इस साइड ना, लो कर दिया। अब ये जो लाइन है, ये भी इस साइड में, अब दोनों स्ट्रेट, दैट मींस दोनों लाइंस का बाउंडेड पोर्शंस कौन सा आ रहा है, ये है शेडेड रीजन। नाउ यू आर गेटिंग द कॉर्नर पॉइंट्स, कॉर्नर पॉइंट्स क्या क्या है, एक ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, चौथा 0,0, नो नीड टू कंसिडर दिस 0,0। अगर तुमने 0,0 कंसिडर कर लिया, उसमें अगर वैल्यूज निकल गया, दैट मीन्स एक्स का वैल्यू 0, वाई का वैल्यू 0, वैसे भी मैक्सिमम निकालना है, 0,0 कंसिडर कर भी सकते हो, ठीक है। 0,0 में तो और मैक्सिमम तो नहीं आएगा ऑब्वियसली, ठीक है। तो ये है तुम्हारा शेडेड रीजन। नाउ टाइम टू फाइंड द कॉर्नर पॉइंट्स कोऑर्डिनेट्स, तो ऑल द कॉर्नर पॉइंट कोऑर्डिनेट्स आर नोन हियर एक्सेप्ट वन पॉइंट एंड दैट इज दिस वन। तो इसको हम लोगों को सॉल्व करना पड़ेगा ना, तो लिखो सॉल्विंग वन एंड टू, सॉल्विंग वन एंड टू, सॉल्विंग वन एंड टू। देखो क्या है, x प्लस वाई इक्वल्स टू 40 और दूसरा क्या है, x प्लस ट्वाइस वाई इक्वल्स टू 60। माइनस करेंगे ये कैंसिल, दैट मीन्स माइनस वाई माइनस 20, तो दैट मीन्स y इक्वल्स टू 20, ठीक है, y इक्वल्स टू 20। तो x कितना होगा, x अगर y इक्वल्स होगा 20 हुआ, इक्वेशन नंबर वन में बिठाओ, x का वैल्यू क्या मिलेगा, x का वैल्यू भी तो 20 होगा, है कि नहीं, तो बस मिल गया। तो ये पॉइंट क्या है, 20,20। Now you have got all the corner points, ठीक है। अब एक एक corner points को list out करो, so the corner points are, ऐसे लिख लो, so the corner points are क्या क्या है, 0,30, 20,20 and 40,0, ये तीन कॉर्नर पॉइंट्स हैं, ठीक है। अब तुम्हें क्या निकालना है, मैक्स जेड ना, तो जेड क्या है, क्वेश्चन में क्या गिवन है, जेड थोड़ा देख लो, 3x प्लस 4y ना, तो 3x प्लस 4y लो निकालो 0,30 में, ठीक है। जेड इक्वल्स टू 3 × 0, 4 × 30, देर इज 120, और 20,20 में z इक्वल्स टू 3 × 20 प्लस 4 × 20, दैट मीन्स 60 प्लस 80, दैट इज 60 प्लस 80 140।
फिर 40.0 में देखो थोड़ा, 40.0 में जेड कितना आएगा, 3 × 40 प्लस 4 × 0 दैट मीन्स 120। अब मैक्सिमम कौन सा आ रहा है, तो मैक्स जेड इक्वल्स टू 140 एट एक्स इक्वल्स टू 20 वाई इक्वल्स टू 20। सो दैट मीन्स द सोल्यूशन इज व्हाट, एक्स इक्वल्स टू 20 वाई इक्वल्स टू 20। ठीक है, ठीक है, समझ में आया क्या बोला है मैंने, ठीक है। अच्छा फिर और एक क्वेश्चन कर लो, लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन कर लो, ठीक है, बहुत इजी चैप्टर है, यहाँ पर कोई ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, इजी चैप्टर है, ठीक है। तो सॉल्व z इक्वल्स टू 20x प्लस 10y, 20x प्लस 10y सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट्स, x प्लस 2xy लेस इक्वल्स टू 28, x प्लस 2xy लेस इक्वल्स टू 28, ये है फर्स्ट। सेकंड है 3x प्लस y लेस इक्वल्स टू 24, 3x प्लस y लेस इक्वल्स टू 24, देन x प्लस y लेस इक्वल्स टू 4, नाउ x ग्रेटर इक्वल्स टू 2 और x कॉमा y ग्रेटर इक्वल्स टू 0, ये तो ऑल टाइम हर क्वेश्चन में गिवन रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहला काम क्या है, हियर x प्लस 2xy इक्वल्स टू 28, दैट मीन्स यहाँ से x बाई 28 y बाई 14 इक्वल्स टू 1, दैट मीन्स क्या क्या पॉइंट मिलता है, 28.0 एंड 0.14, राइट। सेकेंड 3x प्लस y लेस इक्वल्स टू 24, यहाँ से अगर मैं पूरा इक्वेशन को 24 से डिवाइड करूँ, x बाई 8 प्लस y बाई 24 इक्वल्स टू 1, यह है सेकेंड इक्वेशन, और इसमें 8.0, 0.24, ठीक है। फिर तीसरा क्या है, x ग्रेटर इक्वल्स टू 2, दैट मीन्स x इक्वल्स टू 2, ठीक है। अब x इक्वल्स टू 2 का और क्या यहाँ पर हम लोग फिगर ड्रॉ करें, दैट मीन्स क्या पॉइंट्स निकाले, x इक्वल्स टू 2 का इसका मतलब क्या होता है, y का वैल्यू तुम कुछ भी लो, y का वैल्यू तुम कुछ भी लो, दैट मीन्स एक बॉक्स अगर मैं ड्रॉ करूँ ऐसे जैसे क्लास 10 में करते हैं, x और y, x का वैल्यू हर जगह 2, 2, 2, 2, 2, 2, y का वैल्यू मन में जो आए 0, 4, 6, 8 लेते रहो, तुम्हारे ऊपर है, ठीक है। तो दैट मीन्स हजारों पॉइंट ऐसे मिलेगा, जस्ट प्लॉट द वैल्यूज यू विल गेट द लाइन। तो देखो तीनों पॉइंट्स, तीनों स्ट्रक्चर्स तो मिल गया, नाउ टाइम टू ड्रॉ द फिगर। यहाँ तो सब पॉजिटिव वैल्यूज ही है ना, एक काम करते हैं नेगेटिव वाला पार्ट ड्रॉ नहीं करते हैं, तो फिगर थोड़ा लंबा होगा ना, थोड़ा बड़ा हो जाएगा ये। तो देखो यहाँ पर डिवीजन जो है ना, बहुत बड़ा बड़ा डिवीजन है यहाँ पर, बिगर डिवीजन दैट मीन्स 28, 14 ना। तो एक काम करते हैं 10, 10 करके डिवीजन ले रहे हैं, ठीक है, ये 10, ये 20, ये 30, ठीक है, 10, 20, 30, ठीक है, 10, 20, 30, 10, 20, 30, बीच में 10, 10 डिविजन्स हैं, ठीक है, याद रखना ये। तो पहला पॉइंट 28.0 है, दैट मीन्स ये यहाँ पर आसपास होगा, दैट मीन्स ये ग्राफ पेपर होने से एक्यूरेट में मिल जाएगा ना, 28.0, 0.14 दैट मीन्स 1, 2, 3, 4 दैट मीन्स आसपास ऐसा ही होगा, दीज आर ऑल अप्रोक्सीमेट फिगर, दिस नॉट अप्रोप्रिएट, ओके। सो जस्ट वेन एवर जस्ट यू विल सॉल्व इन द एग्जाम, then you need to have graph paper and that will be provided also, graph paper will be provided, nothing to worry about that. Then next 8.0, 0.24, यहाँ पर आसपास आएगा 8.0 and 0.24, that means आसपास यहाँ पर आएगा ना 0.24, ठीक है। So that means ये, ठीक है,
अब तीसरा लाइन ये देखो x इक्वल्स टू टू, मतलब x का वैल्यू टू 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 हर जगह रहेगा, y का वैल्यू बढ़ता रहेगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये सब पॉइंट्स प्लॉट करो तो 2.0, 2.4, 2.6, ठीक है। 2.0 कहाँ होगा, 2.0, ठीक है, 2.4 मतलब 2 कहाँ है, देखो यहाँ पर 1, 2 ये है कि नहीं, ये तो 2.0 ये होगा, 2.4 ये होगा, 2.6, 2.8, 2, दिस जो भी रहेगा, दैट मीन्स लाइन कुछ इस तरह ही निकलेगा ऐसे। ये है x इक्वल्स टू टू, ठीक है। अब तो यहाँ पर प्रॉब्लम एक बन गया है, क्या बोलो तो, प्रॉब्लम ये है ये जो x इक्वल्स टू टू जो लाइन है ना, ये इंटरसेक्ट किया है दोनों लाइन को। अब कौन से पॉइंट में किया है ये हम लोग नहीं जानते, ठीक है। तो एक काम करते हैं, ये जो x इक्वल्स टू टू दोनों स्ट्रेट लाइन को किस पॉइंट में इंटरसेक्ट किया है वो निकाल लेते हैं, ठीक है। अब ऐसे भी तुम्हें निकालना है इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स, ठीक है, क्योंकि अगर ग्राफ पेपर में तुम ड्रॉ करते इजीली तुम समझ जाते कि नहीं यहाँ पर इस पॉइंट पे इंटरसेक्ट हुआ है, ठीक है। यहाँ पर तो हम लोगों ने एजम्पशन किया है, एक्यूरेट तो यहाँ पर नहीं पता मुझे वेदर दे आर इंटरसेक्टिंग और नॉट इंटरसेक्टिंग, दे आर इंटरसेक्टिंग, इट इज क्लियरली इट कैन बी सीन हियर, बट द प्रॉब्लम इज एट व्हिच पॉइंट इट इज द प्रॉब्लम, ओके। तो पॉइंट मुझे निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो एक काम करो, ये पॉइंट, ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है ये निकालो, सॉल्विंग 1 और 2, ठीक है, सॉल्विंग 1 और 2 करो, सॉल्विंग 1 और 2, सॉल्विंग 1 मतलब जहां जहां पर क्रॉस तुम्हें दिखाई देगा ना वहां पर तुम इंटरसेक्टिंग पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकाल लो, मतलब एडवांस निकाल लो, फायदा होगा तुम्हारा, ठीक है। तो सॉल्विंग 1 और 2, दैट मीन्स यहाँ पर क्या होगा, x प्लस ट्वाइस वाई इक्वल्स टू 28 और है 3x प्लस वाई इक्वल्स टू 24, राइट। अब ये तो कैंसिलेशन तो नहीं जाएगा, उसको 1 से इसको 2 से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो क्या होगा, x प्लस ट्वाइस वाई इक्वल्स टू 28 और इधर होगा 6x प्लस ट्वाइस वाई इक्वल्स टू 48, तो माइनस करेंगे ये कैंसिल, ठीक है। तो ये होगा माइनस 5x, ये होगा माइनस 20, दैट मीन्स x इक्वल्स टू 4। तो अगर मैं x इक्वल्स टू 4 इस इक्वेशन में बिठाऊं, ट्वाइस वाई इक्वल्स टू 28 माइनस 4, वाई इक्वल्स टू ये इधर क्या होगा 24 बाई 2, दैट इज 12, y इक्वल्स टू 12, दैट मीन्स ये जो पॉइंट है ना, ये दोनों स्ट्रेट लाइन का जो पॉइंट है, ये पॉइंट जो है ना, ये क्या होता है 4.12, ये पॉइंट, ठीक है। अच्छा, अब जो है ना, ये जो थर्ड लाइन है, थर्ड लाइन x इक्वल्स टू 2, x इक्वल्स टू 2 और इस लाइन के बीच इंटरसेक्टिंग पॉइंट कौन सा है वो निकालेंगे। सिमिलरली ये दोनों लाइंस के बीच भी इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स कौन सा है वो निकालेंगे, ठीक है। तब हम लोग समझ जाएंगे कि ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है ना 4.12, ये क्या इस साइड में है या फिर उस साइड में है। ऐसे बोल के तुम्हें समझाना नहीं होगा, यहाँ पर देखो इट इज़ नॉट पॉसिबल, फिगर, जस्ट फिगर देखो, ठीक है। अब मेरा टारगेट क्या है, x इक्वल्स टू 2 के साथ दोनों स्ट्रेट लाइंस का इंटरसेक्टिंग पॉइंट निकालेंगे, बस ये याद रखो, क्योंकि फिगर देख के मुझे ये लग रहा है, ठीक है। क्योंकि x इक्वल्स टू 2 ये जो लाइन है दोनों लाइन को इंटरसेक्ट किया है, तो इफ दे आर इंटरसेक्टिंग देन यू नीड टू फाइंड द इंटरसेक्टिंग पॉइंट, ओके। अच्छा, तो यहां पर देखो, नाउ सॉल्विंग 1 और 3, अब इसको तो एकदम इजी है, x का वैल्यू 2 है, x का वैल्यू 2 इसमें बिठा दो, y का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। तो क्या होगा, 2 प्लस ट्वाइस वाई इक्वल्स टू 28, दैट मीन्स ट्वाइस वाई इक्वल्स टू 26, दैट इज y इक्वल्स टू 13, ठीक है। तो दैट मीन्स यहां पर पॉइंट क्या है, 2.13, ठीक है। अब ये जो पॉइंट है ना 4.12 है, ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है क्या है, ठीक तरह से देखो मैं क्या बोल रहा हूं, ठीक तरह से सुनो, ये जो पॉइंट है 4.12 है, ये जो पॉइंट है ना 2.0 है, ये पॉइंट क्या मिला 2.13। अब देखो दैट मीन्स ये जो स्ट्रेट लाइन है ना इधर से नहीं जाएगा, थोड़ा अंदर से जाएगा,
That means just like that. ठीक है, तो ये जो दो इंटरसेक्टिंग पॉइंट तुम्हें मिला होगा, ये कुछ ऐसा फिगर होगा. ठीक है, क्योंकि यहां पर 4, x का वैल्यू क्या है 4, और ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट तुम्हें मिला, x का वैल्यू क्या मिला 2. अब 2 ग्रेटर है या 4 ग्रेटर है? 4 ग्रेटर है. दैट मीन्स 4 इस तरफ होगा, 2 इस तरफ होगा, तो ऐसा हो गया इंटरसेक्टिंग पॉइंट. ठीक है, हो गया. अच्छा, तो ये तो गया 1 और 3. अब 1 और 2 और 3, 2 और 3 सॉल्व करो. नाउ सॉल्विंग 2 एंड 3, सॉल्व करो 2 एंड 3 सॉल्व करो. देखो क्या आएगा, 2 इक्वेशन 2 एंड इक्वेशन 3, 3x प्लस 2xy, देखो क्या है, 3 इंटू एक्स प्लस वाई इक्वल्स टू 24, देर इज y इक्वल्स टू 24 माइनस 6, देर इज 18. हाँ, दैट मीन्स ये जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है, ये क्या मिला, ये मिला 2,18. ठीक है, अच्छा, अब ये दोनों लाइन में कौन सा इक्वेशन 1 है, कौन सा इक्वेशन 2 है, ये जो लाइन है, ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट होगा क्या 2,13, 2,13, और ये पॉइंट होगा 2,18. ठीक है, हो गया. अब शुरू करते हैं, इंटरसेक्टिंग पॉइंट सब हम लोगों ने निकाल लिया. ये ऐसे ही स्टेप्स है, ऐसे आपको भी करना पड़ेगा. अगर तुम्हें इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स दिखाई दे रहा है, सबसे पहले आप इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स निकालिए, फिर उसके बाद ये फिजिबल रीजन एरो, उसके बाद सोचिए. ठीक है, अब शुरू करते हैं पहला इनइक्वालिटी, फर्स्ट इनइक्वालिटी. उसमें देखो लेस देन साइन है, ग्रेटर देन साइन है. फर्स्ट इनइक्वालिटी क्या है, फर्स्ट इनइक्वालिटी क्या है, लेस देन साइन है. देखो लेस इक्वल्स टू 28 है ना, तो किस साइड में जीरो आएगा, जीरो जीरो की तरफ आएगा या फिर ऑपोजिट साइड ऑफ जीरो जाएगा, टुवर्ड्स द जीरो जीरो पॉइंट. दैट मीन्स ये होगा एरो. ठीक है, अब सेकंड लाइन भी तो शायद लेस देन है, लेस इक्वल्स टू 24 है, लेस इक्वल्स टू 24, ये भी लेस देन है, ये भी देखो जीरो जीरो के साइड में आएगा. ये जस्ट ट्रिक है, ऐसे आप दिमाग में मत बिठाओ उसको. ठीक है, ये ट्रिक है. लेस देन होने से जीरो जीरो के साइड में आता है. ठीक है, ग्रेटर देन होने से ऑपोजिट साइड ऑफ 0,0 जाता है. ठीक है, ये ट्रिक है, याद रखोगे, मतलब जब टाइम शॉर्ट होगा तब आप लोग वेरीफाई करेंगे. और नॉर्मल प्रोसेस क्या है, नॉर्मल प्रोसेस है जो फर्स्ट इक्वेशन जो है ना, क्या है, एक्स प्लस ट्वाइस वाई है जो फर्स्ट है. कैसे नॉर्मल कैसे वेरीफाई करते हैं, ये एक्स का वैल्यू 0, वाई का वैल्यू 0 पुट करोगे. देखो 0,0 पुट करोगे, लेस इक्वल्स टू 28, सेटिस्फाई हो रहा है, सेटिस्फाई हो रहा है, दैट मीन्स टुवर्ड्स 0,0 पॉइंट 0,0 ये एरोज आएगा. ठीक है, फिर नेक्स्ट थर्ड लाइन क्या है, एक्स ग्रेटर इक्वल्स टू 2, एक्स ग्रेटर इक्वल्स टू 2 कहाँ गया, एक्स ग्रेटर इक्वल्स टू, थर्ड लाइन क्या है, एक्स ग्रेटर इक्वल्स टू 2. हाँ, इसमें थोड़ा प्रॉब्लम है. यहां पर देखो एक्स का वैल्यू अगर मैं 0 पुट करूं, 0 ग्रेटर इक्वल्स टू 2, इज इट राइट, ये तो राइट नहीं है. अगर सेटिस्फाई नहीं हुआ, दैट मीन्स क्या होगा, जिस साइड में 0 होगा ठीक ऑपोजिट साइड पे एरो जाएगा. ठीक है, सो दैट मीन्स ये लाइन यहां पर है, 0,0 कौन से साइड में है, ये है 0,0, तो ऑपोजिट साइड, दैट मीन्स इस साइड में एरो जाएगा. ठीक है, अब फिजिबल रीजन, दैट मीन्स शेडेड रीजन कौन सा होगा, देखो मतलब तीनों लाइन का एरो एक जगह कॉमन है, वो ढूंढ के तुम्हें निकालना पड़ेगा. ठीक है, मुझे तो यहां पर दिखाई दे रहा है ये जो पोर्शन है ना, ये पोर्शन यहां पर शेडेड पोर्शन होगा. ठीक है, तो यहां पर कॉर्नर पॉइंट जो है ना, ऑलरेडी सब हम लोगों ने निकाल के रखा है, यही फायदा होता है. ठीक है, सो कॉर्नर पॉइंट्स ऐसे भी तो आपको निकालना तो पड़े ही है ना, तो कॉर्नर पॉइंट्स क्या क्या है, देखो एक तो है ये पॉइंट 2,13. ठीक है, फिर है 4,12, ये दो पॉइंट. ठीक है, एक या फिर ये दो पॉइंट. ठीक है, फिर ये पॉइंट क्या है, 8,0 शायद ना, ये पॉइंट क्या है, 8,0. फिर ये पॉइंट क्या है, 2,0. बस ये चार पॉइंट कॉर्नर पॉइंट्स मिला. नाउ जेड के ऊपर बिठाओ, देखो किसमें मैक्सिमम हो रहा है.
जेड क्या है यहां पर, जेड क्या है, जेड है 20x + 10y, नो जेड इक्वल्स टू 20x + 10y। तो बिठाओ एक एक करके, किस में देखो 2,13 जेड क्या होगा, 2,13 ना, देखो डायरेक्ट बिठाओ 2,13 दैट मीन्स 240 और इधर 30 हाँ 13 × 10 दैट मीन्स 130 130 + 40 दैट इज 170। ठीक है, ये 2,13 है। 4,12 में क्या होगा, 4,12 में जेड इक्वल्स टू 4,12 जेड इक्वल्स टू क्या होगा 4 दैट मीन्स 80 + 120 दैट इज 200। 8,0 में जेड इक्वल्स टू क्या होगा, 8,0 में जेड 8,0 दैट मीन्स 160। और लास्ट 2,0 में जेड क्या होगा, 2,0 में देखो 40। अब तुम्हें मैक्स जेड निकालना है, दैट मीन्स जेड का वैल्यू मैक्सिमम आना चाहिए। जेड का वैल्यू मैक्सिमम कहां पर है, कहां पर है जेड का वैल्यू मैक्सिमम, देखो ये मैक्स जेड इक्वल्स टू 200 एट एक्स इक्वल्स टू 4 वाई इक्वल्स टू 12 इट इज द फाइनल रिजल्ट। तो यही होता है लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम का सॉल्यूशंस। ठीक है, तो इस टाइप का सॉल्यूशंस आपको करना है। ठीक है, तो एनसीईआरटी में मिलेगा, ये सब भी एनसीईआरटी के ही क्वेश्चंस हैं। ठीक है, तो आप लोग मुझे करके दिखाएंगे ये सब क्वेश्चंस एनसीईआरटी से। ठीक है, और इफ यू आर फेसिंग, इफ यू विल फेस सम प्रॉब्लम्स व्हेन एवर जस्ट यू विल सिट टू सॉल्व, ओके यू विल सॉल्व दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस, देन कंसल्ट विथ मी। यू कैन आस्क मी इन द कॉमेंट सेक्शन, यू कैन आस्क मी इन द इन व्हाट्सएप ऑल्सो। माई व्हाट्सएप नंबर इज 8473955827 8473955827। ठीक है, इसमें आप मुझे भेज सकते हैं कोई भी क्वेश्चंस, और भी है एलपीपी में, सिर्फ ये सब चीज़ नहीं है, और भी बहुत कुछ है, जस्ट ये स्टार्टिंग है, बेसिक मतलब क्वेश्चंस ऐसा है। ठीक है, उसके बाद हम लोग एडवांस में भी जाएंगे। ठीक है, तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। टिल देन स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, बाय एंड जय हिंद।